हरियाणा से जुड़ी हर लेटेस्ट अपडेट के लिए घंटी बजाएं और सब्सक्राइब करें STV हरियाणा न्यूज, सच के साथ खबरें बेबाक। चलिए, देश में ना सही कम से कम देश के बाहर सियासत अपने असली रास्ते पर चल रही है। कम से कम वहां भारत अपने आने वाले भविष्य के खतरे के बारे में सोच रहा है। हालांकि ये खतरा अकेले भारत के लिए खतरनाक नहीं है, पूरे विश्व के लिए। आतंकवाद पर सरकार के जीरो टॉलरेंस की नीति को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुनिया के सामने रखा। पीएम मोदी ने कड़े शब्दों में उन देशों को जवाबदेह ठहराने की बात कही जो आतंकवाद का साथ दे रहे हैं। असल में वो पाकिस्तान की ओर इशारा कर रहे थे और इसी बात को लेकर गुरुवार को पीएम मोदी और चीन के राष्ट्रपति के बीच बातचीत भी हुई, जिसमें आतंकवाद को लेकर पीएम मोदी ने चीन से आतंकी मसूद अजहर के मामले को सुलझाने की बात कही। और इतना ही नहीं, बैंक ऑफ चाइना की शाखाएं भारत में खोलने के मुद्दे पर भी दोनों राजनेताओं के बीच कुछ बातें हुई। टेररिज्म फ्री सोसाइटी। पिछले रविवार श्रीलंका की अपनी यात्रा के दौरान मैं सेंट एंटनी में के चर्च गया था। वहां मुझे आतंकवाद के उस घिनौने चेहरे का स्मरण हुआ जो हर कहीं कभी भी प्रकट होकर रोज मासूमों की जान लेता है। इस खतरे से निपटने के लिए सभी मानवतावादी ताकतों को अपने अपने संकीर्ण दायरे से निकलकर एकजुट हो जाना चाहिए। आतंकवाद को प्रोत्साहन, समर्थन और वित्त प्रदान करने वाले राष्ट्रों को जिम्मेदार ठहराना जरूरी है। एससीओ सदस्यों को आतंकवाद का सफाया करने के लिए एससीओ रेड्स के तहत सहयोग की पूरी क्षमता का इस्तेमाल करना चाहिए। भारत आतंकवाद से निपटने के लिए एक अंतर्राष्ट्रीय स्तर के सम्मेलन का आह्वान करता है। यही नहीं, पीएम मोदी ने इसी सम्मेलन में रूस के राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन से भी मुलाकात करी। हालांकि इस मुलाकात में अंतर्राष्ट्रीय या क्षेत्रीय मुद्दों पर बात नहीं हुई। सिर्फ पीएम मोदी ने इस बात को लेकर चर्चा करी कि अगले सालाना सम्मेलन को किस तरीके से कामयाब बनाया जाए। हाँ, इस मुलाकात में पीएम मोदी ने अमेठी में राइफल मैन्युफैक्चरिंग यूनिट लगाने के लिए रूस के राष्ट्रपति पुतिन का धन्यवाद जरूर किया, पर बाकी मुद्दों पर फिलहाल रूस से खास बातचीत नहीं की गई। There was a very brief discussion on Pakistan. Obviously, time was a constraint. But Prime Minister, in fact, said that we have a consistent position with respect to Pakistan. We discuss all issues through a bilateral mechanism and we look for peaceful settlement through negotiation. We are committed to this process. The Prime Minister recalled that he has made efforts in this regard and these efforts have been derailed. The Prime Minister did inform President Xi Jinping that Pakistan needs to create an atmosphere free of terrorism and that at this stage we did not see this as happening as yet, and that therefore we expect Pakistan to take concrete action on the issues that India has proposed, on in the areas of concern that we have flagged to Pakistan, that Pakistan should take concrete action in this regard. हालांकि इस सम्मेलन में पीएम मोदी और पाकिस्तान के पीएम इमरान खान भी शामिल थे, लेकिन पीएम मोदी ने इमरान खान से बात करना या फिर मुलाकात करने में कोई दिलचस्पी नहीं दिखाई। जहां अपने संबोधन में पीएम मोदी आतंकवाद के खात्मे के मुद्दे को गंभीरता से लेने की बात कर रहे थे, तो वहीं पाकिस्तान के पीएम इमरान खान अपने पुराने नेताओं की तरह कश्मीर का राग अलाप रहे थे। पीएम मोदी ने इस बात पर भी जोर दिया कि बाकी सभी सम्मेलनों की तरह आतंकवाद के खात्मे को लेकर भी सम्मेलन करने चाहिए ताकि इसके दंश से दुनिया को निजात मिल सके। Both leaders recognize the special significance of the partnership as an important pillar for stability in the world of the future. And there was an understanding that this partnership, this relationship is an old relationship. It is a relationship based on trust between the leadership and between the people, and that this relationship needs to be sustained, it needs to be developed, it needs to be given further encouragement. In overall terms, it was a brief meeting, but a very, very rich meeting in terms of content and in terms of outlining where we will go with the next bilateral summit, which will be held 2 or 3 months from now.
And of course, they concluded the meeting by saying they look forward to meeting each other in Osaka at the G20 summit. आतंकवाद को लेकर पीएम मोदी लगातार दुनिया को चौकन्ना करते आ रहे हैं कि इसका खात्मा आने वाली नस्ल के लिए कितना जरूरी है। लेकिन देखना तो ये होगा कि दुनिया के दिग्गज देश इसे समझने में और कितना समय लगाते हैं। ब्यूरो रिपोर्ट, हरियाणा न्यूज।